अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, उम्मीद करते हैं आप सब ठीक ठाक खैरियत से मज़े में होंगे और आपका आज का दिन बहुत ही अच्छा गुजरा होगा। आपको हमारे बैकग्राउंड के अंदर जो दिल बूटे नज़र आ रहे हैं, ये दिल बूटे ख़ासतौर पर उन लोगों के लिए जो हमारी वीडियो को लाइक करते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करते हैं। और अगर आप ऐसा नहीं करते तो काइंडली इन दिल बूटों को इग्नोर करें, बल्कि आप भी कोशिश करें कि आप हर वीडियो के साथ हमारी जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक भी करें, क्योंकि 50 से 60% जो अवाम है वो बिना लाइक और सब्सक्राइब के वीडियो देखी जा रही है। बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो। तो आप भी ऐसा करें ताकि नेक्स्ट टाइम से दिल बूटे जो हैं ये हम आपके लिए भी लगाएं। तो ये आज की जो वीडियो है उसका टॉपिक आप लोगों को अपने थंबनेल से पता चल ही गया होगा। वो इस बारे में है कि आपकी गाड़ी के अंदर जो स्पीकर है उसके अंदर जो रैटलिंग नॉइज़ आती है उसको आप कैसे ख़त्म कर सकते हैं। आसान भाषा में कहें तो आपके जो स्पीकर हैं उनके अंदर से चलते हुए जो कड़कड़ किटकिट कुड़कुड़ की आवाज़ें आती हैं उसको हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल जो है वो कड़कड़ किटकिट कुड़कुड़ की आवाज़ों को ख़त्म करने से पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि वो आवाज़ें आती किस वजह से। अरे भाई देखिए, क्या है कि प्लेन लैंड कराने से पहले हमें प्लेन उड़ाने के बारे में जानना चाहिए। अब आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे करके जो है वो स्पीकर नज़र आ रहा होगा, वो स्पीकर की मैं यहाँ पे इमेज डाल दूँगा। अब सीन इस तरह से होता है, जब आपका स्पीकर चलता है तो आपका जो स्पीकर की बाहर वाली डायफ्राम है वो ऊपर नीचे होती है और वो अब उनके साइड पे एक वॉल होती है, उसका और उस वॉल का बहुत ही हल्का सा गैप होता है। जब उस वॉल के अंदर जो है वो मिट्टी या कचरा आ जाता है, तो जब वो आपका स्पीकर वर्क करता है तो फिर वो उसके अंदर वो चलते चलते जो है ख़राश होती है और उसके अंदर कड़कड़ किड़किड़ कुटकुट की आवाज़ें आती हैं। आम जो मैकेनिक है वो वहाँ पे जो है ऑयल डाल देते हैं और ऑयल डाल के उसको ख़त्म कर देते हैं, लेकिन उसका मसला ये है कि वो ऑयल डालने के बाद वो मौके पे तो वहाँ से वो काम क्लियर हो जाता है, लेकिन जब उसके अंदर और मिट्टी पड़ती है तो वो मिट्टी की वजह से वहाँ पे वो ऑयल के साथ मिट्टी संपर्क करके तो आपकी पूरी की पूरी जो वहाँ पे मिट्टी की लेयर बना देती है, जिसकी वजह से वो कड़ कुट ज़्यादा हो जाती है। तो हम उसको क्लियर करेंगे और उसके बाद फिर हमने भी खैर उसके अंदर ऑयल ही लगाना है, ये आपको पहले ही बताता चलूँ। आप वीडियो देखने के बाद ये ना कहें कि भाईजान आपने भी तो ऑयल किया है। तो उसका ये है कि आप उसको महीने 2 महीने बाद जो है वो दोबारा खोल के इसको साफ़ कर लें। इट्स अ वेरी इजी प्रोसेस, कोई लेंथी प्रोसेस नहीं है। तो आइए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करें। तो ले जी, हम लोग मैदान जंग के अंदर एंट्री मार चुके हैं। हम लोग अपना स्पीकर, ब्रश और एक अदर सैनिटाइज़र की बोतल लेके छत के ऊपर आ गए हैं धूप सेकने। तो अब हमने करना ये है कि सबसे पहले हमने ब्रश लेना है। ब्रश की मदद से हम लोगों ने अपने सारे स्पीकर्स के ऊपर जो मिट्टी जमी हुई है वो उस मिट्टी को हमने पोले पोले हाथ से उतार देना है। अब जी हम लोगों ने अपने स्पीकर का जो ये ऊपर बिल्ट इन ट्विटर लगा हुआ है, हमने इस ट्विटर को उतार लेना है। और आप लोग देख सकते हैं कि हमारा स्पीकर जो है आज से पहले कभी खुला नहीं है। उसकी वजह ये कि इसका जो पीछे स्टिकर है ये बिल्कुल साबित है। आप इसके सेंटर में जो है वो 4 मुँह वाला पेचकस यानी कि प्लस वाला जो पेचकस है अपना वो घुमाएंगे तो वहाँ से जो है आपका स्पीकर खुलना शुरू हो जाएगा आपका। उसके बाद जी आप देख सकते हैं कि हमारा जो बिल्ट इन ट्विटर है वो उतर आएगा। उसके नीचे ये प्लास्टिक का पीस लगा हुआ है, इस पीस को आप उतार लेंगे, लेकिन ट्विटर को जो है वो आप प्रॉपरली नहीं उतार सकते इसके ऊपर से, क्योंकि वो इसके ऊपर काविये के साथ टांका लगा हुआ है। तो हमें जो भी सफाई करनी है वो ट्विटर के साथ लगे लगे ही करनी पड़ेगी। अब अगर आप लोग इसके अंदर का नज़ारा चेक करें तो आप गौर से देख सकते हैं कि इसकी जो आउटर वॉल है वो पूरी वॉल के ऊपर जो है मिट्टी की एक लेयर बनी हुई है, जिसकी वजह से जब हमारा स्पीकर की डायफ्राम जब ऊपर नीचे आती जाती है तो वो आपस में रगड़ खाती है और उसकी वजह से आवाज़ आती है रैटलिंग नॉइज़, कड़कड़ किटकिट कुड़कुड़। अब सबसे पहले हम लोगों ने करना ये है कि किसी भी ब्रश या टूथब्रश की वजह से वहाँ से जितनी भी मिट्टी है उसको वैसे साफ़ कर लेना। उसके बाद आपने अपने पास कोई कागज़, कोई कार्ड या कोई एक्सरे का थोड़ा सा पीस काट लेना है और उसको आपने इस बारीक एरिया के अंदर जो है वो हल्का सा दबाना है और उसको आप उसके अंदर दबा के जो है आप उसको ऊपर नीचे करेंगे तो वहाँ से मिट्टी निकल आएगी। आप देख सकते हैं ऊपर मिट्टी लगी हुई है। तो जी आप लोगों ने इस प्रोसेस को तब तक दोहराई जाना है जब तक इसके अंदर से मिट्टी निकलना बंद ना हो जाए। तो इसके अंदर जो है वो हम लोगों ने इस तरह से कोई गत्ता या कागज़ बारीक चीज़ फंसा के तो हमने इसको स्पीकर को बार बार ऊपर नीचे करते रहना ताकि उसके साइड पे जितनी भी मिट्टी लगी हुई है वो आपके कागज़ के साथ लग लग के बाहर आ जाए। ये आप देख सकते हैं कि ये इसके साथ सारी मिट्टी चिपकी हुई है। आपके कागज़ वगैरह के ऊपर मिट्टी आना बंद हो जाए तो उसके बाद आपने एक कागज़ के ऊपर ऑयल लगाना है और उसके बाद आपने उस ऑयल को इसके चारों तरफ घुमा देना है ताकि ये एक अच्छे से वर्क कर सके। अब जी हमारे जो स्पीकर हैं इसको हम लोगों ने किसी सदी में रेड किया था, इसको मैं वापस से जो है मैं मैट ब्लैक में कन्वर्ट करने लगा हूँ और आप लोगों को ये बताता चलूँ कि मेरा जो स्पीकर्स का मसला है वो हल हो चुका है। आप भी बिल्कुल ऐसे ही करेंगे तो आपका भी इंशाल्लाह मसला हल हो जाएगा। मैं आप लोगों को वीडियो में इसलिए नहीं चेक करवा सकता क्योंकि फिर म्यूज़िक लगाऊंगा और फिर उस पर कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगा, जो कि मुझे पहले भी एक आ चुका है। इसकी वजह हम ये रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेंगे। तो आप लोगों को इसी तरह ही हमारे बात के ऊपर विश्वास करना पड़ेगा।
जी उम्मीद करते हैं आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको वीडियो पसंद आई है या नहीं आई, आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। क्या पता आपको आने वाली वीडियो ही पसंद आ जाए। इसी के साथ साथ हमें दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।